की साइड पे। जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि प्रैक्टिस आपको कैसी करनी है साइड से, तो यहाँ पे जाने के बाद आपको पता चलता है कि आपका टाइपिंग टेस्ट कहाँ कैसे होगा, कितना हार्ड होने वाला है। तो पता है यहाँ पे आपको किस चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे कि इंटरनेट लिखना है, तो इंटरनेट लिखते टाइम गलती से अगर आपने बीच में स्पेस दबा दिया ना, तो बहुत प्रॉब्लम होने वाली है। जैसे आपको दिखाता हूँ, मैं इंटर लिख दिया और गलती से मैंने स्पेस दबा दिया। अब जब गलती से मैंने स्पेस दबा दिया, पूरा इंटरनेट नहीं लिखा, गलती से स्पेस दब गया, तो मैं बैक स्पेस नहीं जा सकता यहाँ पे। कितना भी बैक स्पेस यहाँ पे एंटर करूँगा ना, बैक स्पेस का बटन दबाऊंगा ना, तो वहाँ पे बैक नहीं जा पाऊँगा। या फिर एरो का यहाँ पे बटन दबा रहा हूँ ना, बैक एरो का, तो एरो भी नहीं वापस जा पा रहा हूँ वहाँ पे। उसके बाद से ही आपको इंटर ही लिख के, और अगर नेट लिखना है ना, तो फिर से NET लिख रहे हो तो वो अलग हो जा रहा है, पूरा इंटरनेट एक में आ ही नहीं रहा। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है कि अगर गलती से बैक स्पेस हो गया ना, तो भैया आपका पूरा वर्ड होगा ही नहीं वो कंप्लीट, कुछ अलग ही हो जाएगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है, यहाँ पे ऐसे होने वाला है। उसके बाद मान लो हैज़ लिखना है, तो H लिख दिया और गलती से स्पेस दब गई, तो भैया हैज़ तो लिख ही नहीं पाओगे, फिर वापस बैक स्पेस जाता ही नहीं है। H हो गया, AS अलग हो गया। तो इस चीज़ का ध्यान रखना होगा। कि पता है मेरे को क्या लग रहा है कि ये जो टाइपिंग टेस्ट है ना, यही आपका कैरियर डिसाइड करेगा JCE में। वो तो हलवा था जो आप टेस्ट दे के आए हो, वो तो बिल्कुल हलवा था। ये आपका कैरियर डिसाइड करेगा JCE में, क्योंकि भैया ये तो बहुत हार्ड है, इसमें गलती करना मतलब कि आप JCE में जा नहीं पाओगे। क्योंकि ये देख पा रहे हो आप, यहाँ पे वर्ड करेक्शन एकदम चाहिए, सही सही एकदम वर्ड लिखना है, स्पीड भी अच्छा होना चाहिए। मतलब क्या ही लेवल का ये टेस्ट होने वाला है। सही है, आप तैयारी करना स्टार्ट कर दो। वैसे बेस्ट ऑफ लक आपके टाइपिंग टेस्ट के लिए।